पुनीत जी, आपका घर का कॉल आ रहा है, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। पुनीत जी, आप कहाँ पर हैं? आपका घर का कॉल बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके थोड़ा सा ही टाइम निकाल के अपना घर का फोन को रिसीव कीजिए। आपसे कोई जरूरी बात करना चाहता है। पुनीत जी, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। पुनीत जी, आप कहाँ पर हैं? वो कोई चाहने वाले याद किए हैं, कीमती समय निकाल के अपना फोन को रिसीव कीजिए। पुनीत जी, प्लीज पिक अप द कॉल।